हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। मैं सुमित शर्मा टेक्नोशाम चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि हमारे लेटेस्ट वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सकें। दोस्तों, गर्मियों का मौसम आने वाला है और अगर आप एक एयर कंडीशनर खरीदने का प्लान बना रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल हो सकता है। आज के वीडियो में मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूं एक ऐसे एयर कंडीशनर की जिसकी कीमत काफी कम है लेकिन क्वालिटी बहुत ही बेहतरीन है। जी हां, मैं बात कर रहा हूं माइडिया एयर कंडीशनर की। माइडिया का नाम हो सकता है आपने अब तक ना सुना हो। माइडिया चाइना का एक बहुत बड़ा ब्रांड है जो कि 1967 से काम कर रहा है और इंडिया में माइडिया का जो प्रोडक्ट है, माइडिया का जो कोलैबोरेशन है वो कैरियर के साथ है। कैरियर एयर कंडीशनर बनाने वाली एक बहुत ही नामी गिरामी कंपनी है। तो माइडिया एक बहुत अच्छा ब्रांड है। माइडिया का एक स्प्लिट एयर कंडीशनर मैंने मंगाया है फ्लिपकार्ट से। आज हम उसी की अनबॉक्सिंग करेंगे और देखेंगे कैसी है इसकी क्वालिटी और क्या है इसके फीचर्स। तो आइए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और देखते हैं कैसा है ये एयर कंडीशनर। तो ये है माइडिया का एयर कंडीशनर, स्प्लिट एसी है ये, और ये है एक इन्वर्टर एसी। ये मैंने flipkart.com से ऑर्डर किया था और 12 घंटे के अंदर अंदर मुझे इसकी डिलीवरी हो गई और इंस्टॉलेशन के लिए भी 12 आवर्स के अंदर अंदर इसकी जो टीम है वो आने वाली है। और ये है 18K 3 स्टार माइडिया का स्प्लिट एसी। ये है 1.5 टन का एसी है ये, और ये लगभग अगर आप देखो तो 100 स्क्वायर फीट और 150 स्क्वायर फीट तक का अगर आपका कोई रूम है तो उसके लिए काफ़ी सफिशिएंट है, बढ़िया कूलिंग करेगा ये। देखते हैं ओपन करके। ये इसकी इंडोर यूनिट है। स्प्लिट एसी में 2 यूनिट होती हैं, एक आउटडोर और एक इंडोर। ये इंडोर यूनिट है, इसे हम ओपन करके देखते हैं। इसे बाहर निकाल लेता हूं मैं। जैसे कि आप देख रहे हो मैंने इसको कर लिया है बाहर। अब एक बार मैं इसे आपको खोल के दिखा देता हूं। और ये जो इंडोर यूनिट का वेट है लगभग 8 से 10 किलो वेट होता है, कोई बहुत ज़्यादा वेट नहीं है। और पैकिंग बहुत बढ़िया इसकी पैकिंग है, देख सकते हो। यहाँ पर हमें मिल जाता है इसका माइडिया का लोगो और ऊपर आप देख सकते हो माइडिया इन्वर्टर लिखा हुआ है। तो ये इन्वर्टर एसी है। इन्वर्टर एसी बेसिकली जो कन्वेंशनल एसी होते हैं उनसे कम पावर कंज्यूम करता है। और ये है इसकी जो, अगर हम पावर कंजम्पशन की बात करें तो ये 1800 वॉट है। इसके साथ ये आई है किट। इसके अंदर आपको रिमोट दिख रहा है। ये रिमोट का स्टैंड है, इस पर आप वॉल पर फिक्स कर सकते हो रिमोट को। इसको साइड कर देते हैं। और ये एक फिल्टर है और ये है बैटरी जो कि रिमोट में लगेगी। और ये है इसके कुछ पेच हैं जिससे हम रिमोट को फिक्स कर सकते हैं। और ये है इसका यूज़र मैनुअल, इस पर सारी इंस्ट्रक्शंस वगैरह दी हुई हैं। तो इसे भी हम हटा देते हैं अभी। ये माइडिया का एक लेटर आया हुआ है जिसमें बताया गया है, मतलब थैंक्स बोला गया है कस्टमर के लिए। और ये माइडिया ये है। ओपन करते हैं अब इसको एक बार। ये टेप सारा हटा के और मैं दिखाता हूँ आपको। इसके अंदर जो है कॉपर जो कंडेंसर कॉइल है वो कॉपर की है। और माइडिया का जो क्वालिटी है, क्वालिटी बहुत अच्छी है। एक बहुत बड़ा ब्रांड है माइडिया और कॉपर कंडेंसर कॉइल के साथ ये दे रहा है। और इसकी जो प्राइस की अगर मैं बात करूं तो मुझे ये मिला है लगभग 28 कुछ का मिला है, क्योंकि इसका जो प्राइस था 29,990 लगभग था। तो मैंने क्या है HDFC बैंक के थ्रू, तो उस पर भी हमें 1500 रुपये का डिस्काउंट मिल गया है। जैसे अब आप देख सकते हो ये है कंडेंसर कॉइल जो कि कॉपर की है, आप देख सकते हो। ये है कॉपर कॉइल। यहाँ पर साइड में पैनल पर कुछ इसकी स्पेसिफिक वो दिए हुए हैं, इंस्ट्रक्शंस वगैरह दी हुई हैं, कॉशन वगैरह दिए हुए हैं। और यहाँ पर हमें मिल जाता है एक सेंसर
यहाँ पर ये सेंसर लगा हुआ है, ये रूम के टेम्परेचर को मेंटेन करता है। और ये है पीछे एक फिक्सर दिया हुआ है, ये हमारा वॉल पर फिक्स होगा, जो ब्रैकेट टाइप की दी हुई है। और इसके अंदर एक पाइप है, मैं दिखाता हूँ। इसके अंदर 2 पाइप हैं, ये कॉपर के पाइप हैं, ये आउटडोर यूनिट से कनेक्ट होंगे। और इसके साथ ये है ड्रेनेज पाइप, जो पानी इसमें आएगा उसके लिए ये पाइप दिया हुआ है। अब हम देखते हैं आउटडोर यूनिट। आउटडोर यूनिट भी इसके साथ आप देख सकते हो, ये आउटडोर यूनिट, इसको भी हम ओपन करके देखते हैं। ये हमारा बाहर कनेक्ट होगी। और इसके साथ अगर मैं बात करूं तो 3 मीटर इसके साथ पावर केबल और 3 मीटर कॉपर पाइप इसके साथ आती है किट में। लेकिन अगर आपको एक्स्ट्रा, अगर आपकी पाइप ज़्यादा लगती है या एक्स्ट्रा पाइप लगती है तो उसके चार्जेज आपको अलग से देने पड़ेंगे। इसको बाहर निकालते हैं, मैं दिखाता हूँ आपको। और इसका अगर हम आउटडोर यूनिट की बात करें तो इसका लगभग 20 से 25 किलोग्राम इसका वेट है। देख सकते हो इस पर भी माइडिया का लोगो लगा हुआ है और लिखा है DC इन्वर्टर। काफ़ी सुंदर लग रहा है देखने में। और यहाँ पर इसकी रेटिंग्स वगैरह सब दी हुई हैं, वार्निंग वगैरह सब, कॉशन, क्या क्या हमें सावधानियाँ रखनी है, ये सब इस पर लिखा हुआ है। और इसका जो पावर कंजम्पशन 1800 वाट है। यहाँ पर जो कॉपर मैंने दिखाई थी, कॉपर पाइप, वो इंडोर यूनिट की जो कॉपर पाइप है वो यहाँ पर आके कनेक्ट हो जाएगी। बैक साइड में मैं दिखा देता हूँ। बैक साइड में हमें, जो मैं बता रहा था, बैक साइड में हमें एक किट मिलती है। इसके अंदर आपको कॉपर के दोनों पाइप, 3-3 मीटर दोनों पाइप, और साथ ही जो पावर केबल है वो भी लगभग 3 मीटर हमें इसके साथ मिलती है। और अगर आपका एक्स्ट्रा अगर कुछ भी लगेगा तो उसके चार्जेस आपको अलग से पे करने होंगे। साथ ही जो आउटडोर यूनिट का स्टैंड है वो भी आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा, वो भी लगभग 750 रुपये का आता है। और ये देख सकते हो आप, पीछे इसके जाली लगा रखी है, जिससे जो बर्ड्स वगैरह हैं वो इसमें कोई डस्ट वो ना हो, दिक्कत ना करें। तो इसके लिए प्रोटेक्शन के लिए एक जाली दी हुई है प्लास्टिक की। तो ये हो गई यूनिट। और अब देखते हैं इसे इंस्टॉलेशन। इसका इंस्टॉलेशन मैं आपको थोड़ा सा इंस्टॉलेशन भी दिखा देता हूँ कैसे होती है। जो ब्रैकेट इसके साथ दी हुई थी, ब्रैकेट को वॉल पे फिक्स करना है, जैसे कि आप देख रहे हो ये फिक्स हो गई है। और यहाँ पर हमें करने हैं इसके कनेक्शन। जो पैनल है यहाँ पर हमें अपनी केबल, जो इसके साथ केबल आई है, वो कनेक्ट कर देनी है। ये इंडोर यूनिट है, इंडोर यूनिट में हमें कनेक्शन करने हैं इस तरह से। और यही केबल जो हम यहाँ इंडोर यूनिट पर ये केबल कनेक्ट कर रहे हैं, यही केबल जाके आउटसाइड जो हमारा आउटडोर यूनिट लगेगी उसमें जाके ये कनेक्ट हो जाएगी। और फिर इसके साथ जो एक केबल लगी हुई है, पावर केबल लगी हुई है, वो हमारा AC सॉकेट में लगेगी। और ये जो ब्लैक केबल हमने कनेक्ट की है, ये सीधी जाएगी आउटडोर यूनिट पर कनेक्ट हो जाएगी। और ये इसके पाइप कर लिए हैं बाहर। ये जो दोनों पाइप हैं ये चले जाएंगे, ये जैसे होल कर रखा है, इस होल के अंदर से ये बाहर चले जाएंगे आउटडोर यूनिट के लिए। और हमारा जो इंडोर यूनिट है वो ये जो पत्ती है, ये जो ब्रैकेट है, इसके ऊपर हैंग हो जाएगी, फिक्स हो जाएगी। इस तरह से ये यहाँ पर फिक्स हो जाएगी। तो और इस प्रोडक्ट पे हमें जो वारंटी मिल रही है वो प्रोडक्ट पर 1 साल की वारंटी है और 10 साल की वारंटी हमें मिल रही है कंप्रेसर पर। जो कि बड़े बड़े ब्रांड हैं वो भी कोई 5 साल की दे रहा है कंप्रेसर पर, कोई कुछ दे रहा है। आप चेक कर सकते हो
मैंने बहुत सारे जो ब्रांड हैं उनसे मैंने कंपेयर किया था, उसके बाद ही मैंने ये मंगाया है। तो इसकी जो रेटिंग है वो भी काफ़ी अच्छी रेटिंग है। पहले बात तो ये 3 स्टार रेटिंग है इसकी, और वैसे भी अगर आप रिव्यूज़ वगैरह देखेंगे तो उसमें भी इसको बहुत बढ़िया इसको रिव्यूज़ मिले हुए हैं। जैसे आप देख सकते हो जो आउटडोर यूनिट है यहाँ पर फिक्स हो चुकी है। जो स्टैंड है, स्टैंड इसके साथ नहीं आता है, उसके लिए आपको लगभग 750 रुपये अलग से पे करने होंगे। तो हमारा ये एयर कंडीशनर इंस्टॉल हो चुका है, जैसा कि आप देख रहे हो, ऑन कर दिया है। और ये डिस्प्ले आ रहा है, जैसे आप देख रहे हो 17 यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है, ये है इसका डिस्प्ले। और इस डिस्प्ले को आप चाहो तो ऑन ऑफ भी कर सकते हो, बंद भी कर सकते हो। जैसे यहाँ कुछ फीचर्स यहाँ पर दिए हुए हैं, इस लाइट को आप बंद कर सकते हो। जैसे नाइट में आपको लग रहा है दिक्कत हो रही है, आंखों में चुभ रही है ये लाइट, तो इसको आप ऑफ कर सकते हो रिमोट से। मैं दिखा देता हूँ आपको कैसे ऑफ करोगे। इसके अंदर एक नीचे ये LED डिस्प्ले का एक बटन दिया हुआ है सबसे नीचे, इससे आप इसे लाइट को बंद कर सकते हो, ऑन कर सकते हो। और भी बहुत सारे यहाँ पर जैसे फीचर्स आपको दिए हुए हैं, जैसे मैं दिखा देता हूँ आपको। ये LED लाइट बंद करके दिखा देता हूँ। LED लाइट डिस्प्ले है, इसको जैसे मैंने देखो आप बंद हो गया और इसे ऑन करना फिर से ये ऑन हो जाएगा। और यहाँ पर ऊपर टेम्परेचर कंट्रोल के लिए दिया हुआ है, फैन स्पीड का दिया हुआ है, ऑन ऑफ का बटन दिया है, मोड दिया हुआ है, और स्विंग का भी हमें ऑप्शन मिल जाता है। इसमें ऑटो स्विंग का ऑप्शन भी है, उसको आप सिलेक्ट कर सकते हो। स्लीप मोड है, टाइमर ऑन, टाइमर ऑफ, ये सारे स्विच दिए हुए हैं। और इसके अंदर हमें टर्बो स्टार्ट भी मिल जाता है। टर्बो पर अगर आप प्रेस कर देंगे तो ये जल्दी से कूलिंग कर देगा, टर्बो मोड में कूलिंग करेगा। तो लगभग सारे फीचर इसके अंदर हमें मिल जाते हैं। ये एक इन्वर्टर AC है। तो दोस्तों अगर आप इसे परचेज करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से जाकर इसे परचेज कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों। आज का वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। प्लीज सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड प्रेस बेल आइकॉन बटन। थैंक यू।